अस्सलाम वालेकुम। आजकल चूँकि सर्दियों का मौसम शुरू होने वाला है, सर्दियों की आमद है, तो इस हवाले से बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है आपको। बच्चे नाज़ुक होते हैं, तो इसलिए वो मौसम की तब्दीली का बहुत ज़्यादा असर लेते हैं। मौसम गर्म हो रहा हो या सर्द हो रहा हो, बच्चे इससे मुतासर होते हैं। इसमें ये है कि बच्चे अचानक बाहर निकलते हैं या बाहर से आते हैं, उन्हें हल्की सी सर्दी फ़ील हो रही होती है, नाक बहने लग जाता है, हल्की सी खांसी होने लग जाती है, तो ये इस बात की अलामत है कि वो मौसम की तब्दीली का शिकार हो चुके हैं। तो उसके लिए मैं आपको 3 मेडिसिन्स के बारे में बताने जा रहा हूँ। आप उनका मिक्सचर तैयार कर लें, उनका कम्बिनेशन बना लें और उन्हें इस्तेमाल करें, तो इंशाअल्लाह आपको बहुत अफाका होगा। 2 से 3 दिन के अंदर अंदर बच्चों या बड़ों की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। मैं हूं डॉक्टर सैयद मोहम्मद फ़ारूक तिरमज़ी। उम्मीद है कि आप बहुत अच्छे होंगे। इसमें 3 मेडिसिन्स हैं। 3 मेडिसिन्स का फार्मूला आपने तैयार कर लेना है। उन मेडिसिन्स के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि वो कौन कौन सी मेडिसिन्स हैं। एकोनाइटम 30, एलियम सीपा 30, एंटम टार्ट 30 सर्दी के लिए नहायत कारआमद है। इसमें मैं आपको बताने जा रहा हूँ जो सबसे पहली मेडिसिन है एकोनाइट। एकोनाइट में ये होता है, हल्की सी सर्दी फील होती है, नाक बहता है, हल्की सी खांसी होती है। इसके बाद आ जाती है एलियम सीपा। एलियम सीपा में भी सेम अलामात हैं, उसमें भी नाक बहता है, उसमें नाक ज़्यादा बहता है, आपको छींकें आती हैं और सर्दी फील होती है। बच्चे बाहर निकलते हैं तो उन्हें घर आते अमूमन ये प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। तो बच्चे जो ही आए उन्हें ये प्रॉब्लम हो तो आप उन्हें ये जो कम्बिनेशन मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये आपने फ़ौरन शुरू करवा देना है, इससे इंशाल्लाह अफाका होगा। इसमें तीसरी मेडिसिन आ जाती है एंटम टार्ट। एंटम टार्ट की अलामात में आँखों से पानी बहता है। दूसरी मेडिसिन जो मैंने आपको पहले मेडिसिन बताई हैं उसमें आँखों में पानी नहीं आता, इसमें आँखों से पानी आता है और बच्चे की जो छाती है उसमें से खड़खड़ की आवाज़ आती है, खांसी स्टाइल की आवाज़ होती है। क्योंकि बच्चे खांसी बाहर नहीं निकाल पाते इसलिए उनकी अंदर ही खांसी रुकी रहती है, वो अंदर ही खड़खड़ होती है। ये बच्चों की सबसे मेन अलामत है एंटम टार्ट की। अच्छा, अब आपने करना क्या है, आपने तीनों मेडिसिन ले लेनी है और उनको एक, अब होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर से आपको एक 100 ml की ड्रॉपर मिल जाएगा। आपने 30 ml तीनों मेडिसिन्स, एकोनाइट 30 ml, एलियम सीपा 30 ml और एंटम टार्ट 30 ml, ये हो जाएंगी 90 ml हो जाएंगी। इन तीनों को आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है और रख देना है। जब भी सर्दी फील हो, नाक से पानी आए, बच्चों की खड़खड़ हो, बच्चों को हल्की फुल्की खांसी हो, तो आपने ये मेडिसिन फ़ौरन शुरू करवा देनी है। 2 से 3 दिन के अंदर अंदर इंशाल्लाह आपके बच्चे भले चंगे हो जाएंगे। यही मेडिसिन आप बड़ों को इस्तेमाल करवाएं, अपने बुज़ुर्गों को इस्तेमाल करवाएं। ये मेडिसिन हर उम्र के लिए कारआमद है। बस ये है कि सुबह दोपहर शाम रात एक एक कतरा बच्चों के लिए, अगर बड़े हैं तो उनको ये 4 की बजाय 5 खुराकें कर सकते हैं, सुबह दोपहर शाम रात। और उसके बाद भी मज़ीद 4 घंटे बाद आप इसकी एक और खुराक बढ़ा सकते हैं। 2-2 ड्राप्स आप बड़ों को देंगे। बच्चों को 1-1 ड्राप 4 दफ़ा और बड़ों को 2-2 ड्राप दिन में 5 दफ़ा। अगर प्रॉब्लम ज़्यादा हो, ज़्यादा छींकें आ रही हों या ज़्यादा नाक बह रहा हो, तो आपने यही मेडिसिन आधे घंटे के बाद रिपीट करवानी है, उससे आपको जल्दी आराम आएगा। तो उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो बहुत पसंद आई होगी। तो इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए। अगर कोई मज़ीद सवालात हों तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट कर सकते हैं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि दूसरे भी इससे इस्तिफ़ादा हासिल कर सकें, इससे बेनिफ़िट उठा सकें। इसको सदका जारिया समझ के शेयर किया कीजिए। और अगर वीडियो पसंद आई है तो एक लाइक तो बनता है, एक लाइक कर दें। चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन का बटन है, उस बटन को दबाएं ताकि आइंदा आने वाले नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम।